Nasir. So friends, in last class we have studied about condition. Now in this class we are going to study about Python conditional statements and looping. Okay, conditional and looping constructs. It is also a very important topic. It's a basic topic that I have already told you. The main topic is condition. Okay. One is condition and one is looping. On that only we can create a conditional programming and looping concept. Okay. Now here, after when you complete this lesson, before that you have to, after that, this looping, you know about looping, what to know about looping, nested loop I will explain in this topic, range is the keyword that I will explain, break, continue, I will explain, okay, statements which I will explain in the loop, okay. So, let's discuss, suppose that, what is loop actually? Loop, basically, if I will talk about loop, that means the repeated task, same type of a task which repeat again and again, that is called a loop. Agar hum loop ki baat kare, so if you will repeat same type of a task, okay, then that is called a loop. Okay, so if I will talk about a loop, if I will talk about a sequence, then this is a sequence that when you will go step by step, that is called a sequence. And same when you will go in the condition, that I have also explained that you will go to in two way directions, two way path, that is one is true or one is false. Okay, or you can say false, yes or no, true or false, whatever. Okay, so true or false, yes or no, whatever the thing you will choose, that's depend upon you. Okay, the path. And basically if you will see about loop, then it is a combination of both sequence and condition, because in this programming first of all we will use loop with condition. When the condition is satisfied, then only loop will execute, rather not. Okay, let's take an example. If we repeat a task, agar hum task ko repeat karte, for example we work hard to get a pay to at the end of the each month, okay, hum salary milti hai aur for every month we will do work hard for that particular salary. Okay, whatever the salary you have, you will get for that salary, you will get, you will do work hard. This done every month till the job will there. Okay, tab tak hum log mehnat karte rehte hain. Okay, this type of repetition ko hum iteration bhi bolte hain. It is the topic loop is called iteration. Iteration means repetition of a kind of repetition, किसी repetition को, अगर हम किसी चीज काम को repeat करते हैं by day again and again, then this that is called a iteration. Okay, repetition of a set of statement in a program is made. Now see, the repetition of a set of statement in a program is made possible using looping concept. So the repetition of this concept, repetition of the task is called a loop. ठीक है, then see here, it is a start, you will start from here, then the condition will work. ठीक है, first check the condition. ठीक है, condition, उसके बाद condition हमने लगाया, condition, if the condition will true, अगर condition true होती है, क्या होता है, loop will update loop variable, दोबारा से variable update हो जाएगा और दोबारा से concept नहीं होगा, दोबारा condition check होगी. ठीक है, ठीक है, अब इसमें हम इसके बीच में हम वैल्यू प्रिंट करा सकते हैं. ठीक है, जो भी वैल्यू प्रिंट करना चाहें. ठीक है, तो रिपीट हमारा ये टास्क रिपीट हो जाएगा. और इफ द कंडीशन विल फॉल्स, अगर सपोज दैट एक कंडीशन हमारी फॉल्स हो जाती है, तो लूप ऑटोमेटिकली द फंक्शन विल कम आउट फ्रॉम द लूप एंड इट विल स्टॉप वर्किंग. और क्लियर कॉन्सेप्ट इज क्लियर नॉट? नाउ लेट अस अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ स्मॉल प्रोग्राम. ठीक है, अब जैसे हमने कहा, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझते हैं कि इफ यू विल राइट अ प्रोग्राम टू प्रिंट अ फर्स्ट फाइव नेचुरल नंबर, अगर तुमको पहले पांच नेचुरल नंबर्स को प्रिंट करना हो, तो हम प्रिंट वन, प्रिंट टू, प्रिंट थ्री, प्रिंट फोर, प्रिंट फाइव, ऐसे कर सकते हैं. ओके, बट इफ यू विल सी कि अगर यही चीज आपसे कह दी जाए कि 1/10,000 तक प्रिंट करना, देन यू विल राइट दिस मच. ओके,
then you will write this much program again. ठीक है, no, not right. Because it's a very tedious task to write 10,000 times print 1, print 2, print 3, print 5 and then it will work. So it will little bit typical task, so we will not do this. Same thing I have explained over here. What should we do if we work asked to 1000 natural numbers? Writing 1000 print statements would not be in an efficient solution. It would be tedious and not the best way to do the task. Writing a program having a loop or repetition is a better solution. इसलिए loop को हम लोग better solution बनाते हैं. अब हमें print करना है तो numbers को हम उसी according बार बार कर सकते हैं. देखो कैसे करते हैं. एक अगर हम logic समझे, एक variable लेते हैं. Variable मतलब suppose a, b, c, वो भी लेना चाहें num ले सकते हैं. ठीक है, num one ले सकते हैं. ठीक है, whatever the variable you want to take, okay, you can take. Now say take a variable, say count and set its value 1. Only value का क्या set करें? 1. ठीक है? The value which I have set, it is 1. Now print the value of count. अब ये value count करें. Increment the value, increment the variable. अब हम इसको क्या करेंगे? Bitto. ठीक है? Increment the variable and count plus. ठीक है? C is plus 1. Means C is equal to C plus 1. ठीक है, now repeat steps 2 and 3 as long as count has a value less than or equal to 1000. अब जब कब तक condition चलेगी? जब तक हमारे पास ये 1000 या 10,000 जितना भी आप condition लगाना चाहो, उस task को आपको same type of a task will repeat again and again. Okay, so looping construct provides the facility to execute a set of statement in a program repeatedly based on the condition. अब basically हम इन्हीं conditions के according हम loop को execute करते हैं और workout करते हैं. अभी जब हम इसको further program में करेंगे तो it will more clear when you will do it. So basically two looping constructs in Python. Python में दो looping constructs हैं. One is while and second one is for. एक for है, एक while. ठीक है, while and for. ठीक है, अभी हम लोगों के सिलेबस में केवल क्या है? फॉर लूप है इन दिस सेशन. तो हम लोग फॉर लूप करते हैं, यूज करते हैं. पहले उससे पहले हम लोग रेंज डिफाइन करते हैं, बताते हैं. देखो बेसिकली अगर हम स्टेटमेंट्स की बात करें तो अगर हम थोड़ा सा पीछे जावा वगैरह में जाएं तो हम लोग लूप का कॉन्सेप्ट कुछ ऐसे समझते थे. वहां पे दो चीजें, एक इंक्रीमेंट होता था, ठीक है, या डिक्रीमेंट होता था. ठीक है, मतलब हम वहां पे जैसे यहाँ पे लिखेंगे आई इज इक्वल टू आई प्लस 1. ठीक है, इस स्टेट कमांडमेंट का मतलब है यू आर इंक्रीजिंग 1 by 1 एवरी टाइम. बट इन जावा विल यूज आई प्लस प्लस और आई माइनस माइनस. ये हमारा पोस्ट डिफाइंड होता था, मतलब पोस्ट इंक्रीमेंट होता था. फर्स्ट यू विल यूज देन चेंज. ओके, अगर हम लिखते हैं प्लस प्लस 1 आई एंड प्लस आई माइनस माइनस आई. ठीक है, ये हमारा क्या कहला रहा था? पोस्ट इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट. ठीक है, क्या डिक्रीमेंट. एंड इन दोनों को हम लोग करते हैं प्री इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट. ठीक है, इफ आई विल टॉक अबाउट द जावा प्रोग्रामिंग और एनी अदर प्रोग्रामिंग सी सी प्लस प्लस ऑन ऑल द प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वी विल यूज लाइक दैट ओनली. ओके, सो हियर व्हाट इज द सॉल्यूशन फॉर दैट. अगर हम इसकी बात करें तो द वे ऑफ दिस सॉल्यूशन इन दिस कॉन्सेप्ट इट इज द सेम. इसमें क्या होता था? फर्स्ट यूज देन चेंज, मतलब वैल्यू पहले यूज करो फिर चेंज करो. इसमें क्या होता था? फर्स्ट चेंज देन यूज. ठीक है, मतलब सपोज करते हैं एक आई की वैल्यू हमारे पास 21 है. ठीक है, अगर हम इस कॉन्सेप्ट की बात करें तो यहाँ पे वैल्यू दोनों में 21 रहेगी जब तक कॉन्सेप्ट, जब तक लाइन प्रोग्रामिंग लाइन लाइन ऑफ कॉन्सेप्ट चेंज नहीं हो जाएगी. बट अगर हम इन दोनों की बात करें तो जैसे ही वैल्यू आप एंटर करोगे द वैल्यू ऑफ आई विल बी इंक्रीज बाई 22. इट इज 20. ठीक है, ये डिक्रीज हो जाएगी, माइनस माइनस है 1 by 1 एंड दिस विल इंक्रीज बाई 1.
तो यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट जो आई प्लस वन वाला है ये कॉन्सेप्ट वर्कआउट करता है और यहाँ पे 22 प्लस 20 ये वर्कआउट करता है। मतलब इफ आई विल ऐसा पहले एज एट दैट टाइम होता था बट अब जो है कॉन्सेप्ट लिटिल बिट चेंज। अब हम लोग क्या करते थे लूप का स्ट्रक्चर भी देख लेते हैं। पहले क्या होता था, पहले होता था हम यहाँ पे दे रहे थे इनिशियलाइजेशन करते थे या असाइन करते थे वैल्यू कह सकते हो ठीक है, फिर सेमी कोलन लगाते थे, देन वी विल यूज कंडीशन, देन वी विल यूज इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ठीक है। इस तरीके से हम लोग प्रोग्राम को कॉन्सेप्ट पढ़ते करते थे ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, इनिशियलाइज किया वैल्यू को, फिर कंडीशन लगाई, देन इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट का यूज किया। इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट का इनिशियलाइजेशन किया, कंडीशन किया, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट किया। और फिर हम क्या करते थे यहाँ पे जितने भी स्टेटमेंट लगाते थे विद इन द ब्रशेस जितने भी स्टेटमेंट लिखने होते हैं इसमें लिखते। अब थोड़ा सा कॉन्सेप्ट चेंज हो गया है, नाउ इन पाइथन इट्स कंप्लीटली लिटिल बिट डिफरेंट। नाउ सी वी विल यूज बेसिकली वी विल यूज रेंज ठीक है। हम लोग रेंज यूज करते हैं, विदाउट रेंज भी होता है ठीक है, बोथ आई विल टेल यू। यहाँ पे क्या होता है रेंज का काम करता है कि बिफोर वी प्रोसीड टू लूप लेट अस अंडरस्टैंड रेंज, इट जनरेट अ सीरीज, एक सीरीज जनरेट करता है सीरीज ऑफ इंटीजर स्टार्टिंग फ्रॉम स्टार्ट वैल्यू टू स्टॉप ठीक है। वैल्यू एज स्पेसिफाइड बाय द यूजर, जो भी हम वैल्यू स्पेसिफाई करें वी कैन यूज इट विद फॉर लूप एंड ट्रैवर्स होल व्हाइल होल रेंज ठीक है, सॉरी व्हाइल नॉट होल रेंज, पूरी रेंज पे ये वर्कआउट करता है। अब देखो रेंज का काम कैसे करती है, यहाँ पे तीन वेरिएबल्स होते हैं। जब हम रेंज डिफाइन करते हैं व्हेन यू विल राइट अ रेंज लाइक दिस ठीक है, तो इसमें तीन चीजें होती हैं, वन इज स्टार्ट, सेकंड इज स्टॉप एंड थर्ड इज स्टेप। मींस स्टार्ट फ्रॉम वेयर यू विल सपोज दैट आई हैव स्टार्ट फ्रॉम जीरो ठीक है, आई विल गो टिल 300 ओके एंड इट विल स्टॉप सॉरी स्टेप सॉरी टू या हमने लिखा वन ठीक है। नाउ व्हाट ये क्या प्रिंट करेगा, जीरो से लेकर 299 तक सारी वैल्यूज प्रिंट करेगा। छोटी वैल्यू लेते हैं, चलो हम लोग यहाँ पे 10 करते हैं ठीक है, 10 करते हैं इसकी जगह। तो क्या होता है इट विल प्रिंट फ्रॉम 0 टू 9, इट विल नॉट प्रिंट 10 बाय आई हैव गिवन अ वन स्टेप ठीक है, वन स्टेप एंड इट विल स्टॉप बिफोर 10 मींस इट इज इक्वल टू इट इज लेस देन 10, वन इज लेस देन 10 ठीक है। तो यहाँ पे 10 अगर हम यहाँ पे लिख देते हैं 1 की जगह 2, इफ आई राइट 2 then what it will print, it will print 0 then 2 then 4 then 6 then 7 8 and then 10 पे तो 10 लिखेगा नहीं, तो ये वैल्यूज प्रिंट होती है। यहाँ पे क्या होगा स्टार्ट फ्रॉम 0 स्टेप स्टॉप टिल 10, फिर 10 से पहले आपको स्टॉप हो जाना है एंड देन 1 ठीक है। तो स्टार्ट स्टॉप एंड स्टेप ओके क्लियर। नाउ स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो जैसे इट्स डिफॉल्ट स्टार्टिंग इज जीरो, अगर आप कुछ भी नहीं देते हो और 100 लिख देते हो तो इट विल स्टार्ट फ्रॉम जीरो, एंड पॉइंट ऑफ सीक्वेंस दिस आइटम विल नॉट इंक्लूड इन द सीक्वेंस ठीक है। अगर हम एंड पॉइंट देते हैं तो वो आइटम सीक्वेंस में एड नहीं होगा। स्टेप साइज ऑफ द सीक्वेंस इट्स बाई डिफॉल्ट 1, बाई डिफॉल्ट 1 होता है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप दो स्टेप बढ़ाना चाहते हो, 3 स्टेप इंक्रीज करना चाहते हो, किस तरीके से। फंक्शन रेंज कैन टेक 1, 2 और 3 आर्गुमेंट ठीक है, तीन आर्गुमेंट्स लेता है मतलब स्टार्ट स्टॉप एंड स्टेप। इफ वी पास वन आर्गुमेंट, अब क्या होता है अगर हम एक आर्गुमेंट पास करें मतलब एक वैल्यू पास करें, जैसे यहाँ पे देखो लिखा हुआ है एक लिस्ट रेंज 10, अगर हम डिफाइन करते हैं लिस्ट रेंज 10, अब 10 तक है, यहाँ पे कहाँ तक काउंट कर रहा है 10 तक काउंट कर रहा है ठीक है। सिक्वेंस इन द रेंज विल बी एंड माइनस वन, मतलब एंड माइनस वन का मतलब है जो भी वैल्यू हम डालेंगे सपोज 10 डाली उसकी मस्ट माइनस कर देंगे मींस 10 9 तक ठीक है, इट विल वर्क लाइक दैट ओके। नाउ इफ आई विल गिव टू आर्गुमेंट, अगर हम दो आर्गुमेंट देते हैं ठीक है, जैसे यहाँ पे लिखा है 2 10, तो इट विल स्टार्ट फ्रॉम 2, इट विल स्टार्ट फ्रॉम 2, हियर फ्रॉम हियर इट विल स्टार्ट एंड गोज टू 10, ये कहां तक जाएगा 10 तक जाएगा, इट विल गोज टू 10 क्लियर समझ। तो इस तरीके से हम लोग वर्कआउट करते हैं, तो वर्कआउट करेंगे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ठीक है। तो यहाँ पे स्टेप्स ऑटोमेटिकली बन रहेंगे बाय डिफॉल्ट नो चेंजेस, बट एंड कहां तक होगा 1 माइनस 1 तक। नाउ इफ पास 3 आर्गुमेंट,
ठीक है. तो द फर्स्ट टू आर्ग्यूमेंट्स आर स्टार्ट एंड स्टॉप दैट आई हैव ऑलरेडी स्टार्ट एंड स्टॉप दैट आई विल टेल यू. ये थर्ड आर्ग्यूमेंट विल बी स्टेप. ठीक है, दैट इज मींस इट इज अ इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट वैल्यू. इफ इंक्रीमेंट इज पॉजिटिव, अगर इंक्रीमेंट पॉजिटिव है, द लास्ट वैल्यू इन द सिक्वेंस इज द लार्जेस्ट मल्टीपल लेस देन द एंड, मतलब लिस्ट रेंज जैसे हमने कहा 0 10 3 जैसे अभी ऊपर बताया था. क्या होगा, 3 स्टेप्स आपको जंप करना है, 10 माइनस 1 मतलब 9 तक, 9 तक वैल्यू प्रिंट हो सकती है, 0 से स्टार्ट होती है. दिन भर चिल्ला था, ठीक है. और 0 3 6 9 तो यहाँ पे क्या हुआ, 3 स्टेप मतलब 3 गैप का, 1 and 2 गैप हुआ, 3 प्रिंट हुआ, फिर 4 and 5 गैप हुआ, 6 प्रिंट हुआ, 2 स्टेप्स का गैप हो रहा है. ठीक है, मतलब थर्ड स्टेप आपका ऑटोमेटिकली इट्स गोइंग टू प्रिंट. ठीक है, तो हियर रेंज फंक्शन इज कॉल्ड विद स्टेप आर्गुमेंट 3. ठीक है, तो यहाँ पे इस तरीके से मतलब रिटर्न एवरी थर्ड वैल्यू, अगर आप सपोज 20 तक इंक्लूड करते हो तो एवरी थर्ड वैल्यू इट विल प्रिंट इंक्रीमेंट. अब अगर बात करते हैं हम लोग निगेटिव की, अगर थोड़ा सा निगेटिव की बात करें, अगर निगेटिव रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करना है, इफ आई विल प्रिंट द इन द रिवर्स ऑर्डर, ठीक है, देन व्हाट इट विल प्रिंट रेंज. तो हम रिवर्स ऑर्डर में ऑर्डर भी डिफाइन करेंगे. हम लोग जो स्टार्ट है, ठीक है, स्टार्ट है, फिर स्टेप है, स्टॉप है, फिर स्टेप है. तो हम लोग यहाँ पे सपोज आपको 100 टू 1 प्रिंट करना है, देन यू विल यूज राइट फ्रॉम स्टार्ट, स्टार्ट फ्रॉम 100 स्टॉप टिल 0 एंड वर्क स्टेप 1. क्या हो गया, 100 0 एंड 1 मतलब 100 से स्टार्ट करेगा, 0 पे स्टॉप करेगा, मतलब 1 तक जाएगा ये. ठीक है, एंड 1 स्टेप रिवर्स ऑर्डर में. सो यहाँ पे जैसे एग्जांपल दिया हुआ है 20 0 -2, यहाँ पे 20 0 तो क्या है, 20 विल स्टार्ट फ्रॉम 20 एंड देन -1 -1 -1 -1 -2 इट विल -2 -2 -2 एंड टिल 2 विल बी देयर, मतलब 20 विल नॉट प्रिंट, 20 यहाँ से प्रिंट हुआ लेकिन 2 तक जा रहा है, तो वैल्यू कहाँ तक प्रिंट होगी, -2. अगर -2 करेगा इट विल 0 तक जाना है, तो इट विल -2. ठीक है, नाउ रेंज, रेंज फंक्शन इज कॉमनली यूज विद फॉर लूप. ठीक है, तो हम कॉमन लोड रिपीट एन एक्शन सर्टेन नंबर ऑफ आइटम्स. ठीक है, अब हम इससे क्या देखो एग्जाम्पल लिख देखो कैसे डिफाइन करते हैं. अब यहाँ पे हमने लिखा फॉर आई इन रेंज 5. ठीक है, मतलब यहाँ पे क्या हुआ, एक सिंगल वैल्यू मैंने बताया था, वो लिमिटेड लिमिटेशन होती है, उससे पहले की वैल्यू सारी प्रिंट हो जाएंगी. ठीक है, बाय डिफॉल्ट रिवर्स प्रॉपर ऑर्डर 5 तक प्रिंट होगी. तो यहाँ पे क्या हुआ, आई एक वेरिएबल, दिस इज एन वेरिएबल और यू कैन से आइडेंटिफायर, ओके वेरिएबल, देन इट इज प्रिंटिंग आई. व्हाट यू विल डू, यू विल रेंज इन रेंज, मतलब जो रेंज हमने डिफाइन की है इन दैट रेंज यू हैव टू प्रिंट. तो आई द वैल्यू ऑफ आई एम गोइंग टू प्रिंट ओवर हियर, सो इट विल बी प्रिंट 0. अब ये प्रोसेस कैसे करता है, इसका प्रोसेस तो पहले क्या करेगा, पहले चेक करेगा कि द वैल्यू इज 5, ओके नो प्रॉब्लम, फिर 5 कंडीशन में 5 से ऊपर नहीं जाना है, देन इट विल वर्क 0. आई की वैल्यू क्या हुई, स्टार्टिंग में 0 है, द वैल्यू इज प्रिंट आउट आई. अगेन इट विल गोस टू बैक एंड इंक्रीज बाय 1 एंड द 1 विल प्रिंट, नाउ द आई वैल्यू ऑफ आई इज 1. नाउ अगेन गो लूप विल गो टू बैक, देन द कंडीशन आर द वैल्यू ऑफ आई इज 2, देन आई इज 3, देन आई इज 4, देन आई इज 5, बट द इट इज आउट ऑफ द कंडीशन, इट विल नॉट प्रिंट. ठीक है, ये प्रिंट नहीं होगी, बट इट विल द इट इज द आउट ऑफ द कंडीशन. ठीक है, अब सपोज एक और चीज आपको बताता हूँ, हम आउट ऑफ द लूप और इन इनर लूप, लूप पार्ट अगर हम बात करें, तो हमें लिखा है जैसे यहाँ पे फॉर आई इन रेंज 5. ठीक है, फॉर आई इन रेंज 5, सो यहाँ पे हमने क्या किया कि प्रिंट आई. Now this is the loop condition. अब इसके इस indent में whatever you will write you will get all the things in that only that place only. ठीक है, इतने पे आपको मिलेगा किसी order में. अगर आप उसको that plus करके और यहाँ पे करते हो print i. ठीक
ठीक है, अगर आप प्रिंट आई यहाँ पे करते हो, ठीक है, देन वॉट इज द वैल्यू ऑफ आई, नाउ इट इज द वैल्यू ऑफ आई, अब लास्ट वैल्यू अगर एक प्रोसेस होती है, बिकॉज इट इज प्रोसेस, कंडीशन फॉल्स हो गए, दैट इज अ डिफरेंट थिंग, बट वेन यू विल प्रिंट आउट ऑफ द लूप, अगर आप वैल्यू प्रिंट आउट ऑफ द लूप, तो लास्ट वैल्यू जो होगी, वट एवर द फाइनल वैल्यू ऑफ आई, इट विल प्रिंट लाइक दिस ओनली, तो प्रिंट पी, प्रिंट क्या वैल्यू सी क्या होगी आई की, लास्ट वैल्यू क्या होगी 5, बिकॉज इट इज अ लास्ट प्रिंटिंग वैल्यू, क्लियर। नाउ अब फॉर लूप का कॉन्सेप्ट समझो, फॉर स्टेटमेंट इज यूज टू इटरेट ओवर अ रेंज, वैल्यूज एंड सीक्वेंसेस सब समझा चुका हूँ, ठीक है, ये स्ट्रिंग पे भी काम करता है, लिस्ट पे भी काम करता है, टपल पे भी काम करता है, सभी पे काम करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, लॉप इटरेटिंग फॉर सीक्वेंस, लूप इटरेटिंग फॉर, अब कंडीशन, ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है, अगर कंडीशन फॉल्स होती है, ठीक है, हम फॉल्स पे भी वर्कआउट कर सकते हैं, हम ट्रू पे भी वर्कआउट कर सकते हैं, इट्स अप टू यू ऑन विच कंडीशन यू आर गोइंग टू वर्क, ठीक है। अब अगर हमने कहा कि लास्ट आइटम इन सीक्वेंस फॉल्स है, ठीक है, तो लूप से हम बाहर आ जाएंगे ऑटोमेटिकली, ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट में पहुंच जाएंगे, बट अगर लूप हमारा वर्कआउट कर रहा है, तो हमारा लूप उसी अकॉर्डिंग टू कंडीशन वर्कआउट करता रहेगा, ठीक है, विद एवरी लूप सिंटैक्स विल बी द सेम। नाउ सी, व्हेन ऑल द आइटम इन द रेंज आर एग्जॉस्टेड, ठीक है, तो सब कुछ खत्म हो जाता है, ठीक है। अब देखो सिंटेक्स, देखो लूप का, ये हमारा है कंट्रोल वेरिएबल, ठीक है, इन सीक्वेंस, अगर हम सीक्वेंस भेजना चाहते हैं डायरेक्ट, तो भी हम दे सकते हैं, सीक्वेंस आइटम से मेन स्टेटमेंट इनसाइड द बॉडी ऑफ द लूप, ठीक है, इसमें हम रेंज दे सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं, जो भी कोलन लगाना इज मैंडेटरी एट द लास्ट ऑफ द लूप, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है CTRL वेरिएबल रिप्रेजेंट्स द इटरेटिंग वेरिएबल, इट गेट्स असाइंड विद द सक्सेसिव वैल्यूज फ्रॉम द इनपुट स्ट्रिंग, ये दो क्लोज करो, ठीक है। सीक्वेंस में रेफर टू एनी ऑफ द फॉलोइंग पाइथन, ठीक है, ऑब्जेक्ट सच एज लिस्ट, टपल और स्ट्रिंग, ठीक है, लिस्ट टपल और स्ट्रिंग की हम लोग बाद में बात करेंगे, क्योंकि ये अदर डिफरेंट टॉपिक है, पूरा पूरा चैप्टर है, ठीक है। तो अभी हम सीक्वेंस की बात करते हैं, सी एक कैरेक्टर सीक्वेंस है, इसे हमने यहाँ पे स्ट्रिंग दिया, ठीक है, स्ट्रिंग दिया, इसमें हमने लिखा पाइथन, ठीक है, पाइथन, नाउ फॉर CTRL, CTRL मतलब इट इज अ वेरिएबल, फर्स्ट वेरिएबल, ठीक है, देन व्हाट हमने लिखा यहाँ पे स्ट्रिंग, स्ट्रिंग कौन सा वेरिएबल है, ये इसमें स्टोर क्या है, पाइथन, नाउ CTRL मींस ऑल द वैल्यू, वैल्यू क्या है, अगर हम पाइथन का सिंटेक्स ओपन करें, सॉरी अगर हम पाइथन एक जो हमारा इन्होंने डिफाइन किया है, इसको इंडेक्स फाइन करें 0, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, नाउ अगर हम इसको इंडेक्स फाइन करें तो इसका होगा 0, 1, 2, मींस CTRL जो वेरिएबल है, देखो जो लूप होता है दैट विल वर्क बेस्ड ऑन व्हाट, नंबर्स, ठीक है, काउंट पे बेस्ड करता है लूप, तो यहाँ पे काउंट ही होगा, ठीक है, पॉइंटर, सो CTRL मतलब है कंट्रोल और इन स्ट्रिंग, अब यहाँ पे क्या करेगा, अभी CTRL की बाय डिफॉल्ट वैल्यू होगी 0, तो क्या करेगा, लूप यहाँ पे आएगा, कैरेक्टर इज CTRL मतलब 0 पे कैरेक्टर है P, इट विल प्रिंट, मींस कैरेक्टर P इट इज प्रिंटेड ओवर हियर, देन आफ्टर कैरेक्टर Y, देन आफ्टर कैरेक्टर 2, ऐसे ऐसे इंक्रीज वैल्यू होती जाएगी, एंड इट विल प्रिंट ऑल द कैरेक्टर्स लाइक दिस ओनली। सपोज दैट, अब एक चीज बताएं आपको, जैसे सपोज दैट आपको एक नाम अपना, इफ यू वांट टू प्रिंट योर नेम लाइक कुछ भी, आप अपना नाम प्रिंट करना चाहते हो, या हेलो वर्ड 10 टाइम प्रिंट करना चाहते हो, सपोज दैट आपने लिखा, आपको सिंपल ऐसे लिख सकते हैं कि फॉर आई इन रेंज 0, 10, ठीक है, अब 0, 10 है, अब इसमें आपने लिखा कोलन प्रिंट, ठीक है, प्रिंट
माय नेम इज जी. ठीक है, अब वट एवर द स्टेटमेंट यू विल गो यू आर गोइंग टू प्रिंट, आई डोंट नो. ठीक है, वट एवर द स्टेटमेंट यू विल प्रिंट, ओके, दैट विल बी अकॉर्डिंग टू दिस स्टेटमेंट. अब ये क्या करेगा, 10 टाइम्स माय नेम इज जी, माय नेम इज जी, माय नेम इज जी, माय नेम इज जी, दिस विल प्रिंट. ठीक है, किस बेसिस पे, आई आई को हम यहाँ पे चाहो तो ऊपर आई इक्वल टू जीरो डिफाइन कर. ठीक है, बाय डिफॉल्ट वैल्यू जीरो. ठीक है, अब देखो यहाँ पे जैसे एवरेज लिया गया, लिस्ट के थ्रू लिया गया, लिस्ट एक तरीके का एरे है. यहाँ पे हमने 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6 वैल्यूज डाल दी. ठीक है, 6 वैल्यूज, सम हमने डिफाइन किया जीरो. हमने यहाँ पे सम इज इक्वल टू जीरो डिफाइन किया बिकॉज द वैल्यू बाय डिफॉल्ट वैल्यू शुड बी ऑलवेज ब्लैंक मीन जीरो. CTRL in list LST. ठीक है, sum plus is equal to CTRL, मतलब sum को sum में sum add हो रहा है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते थे, इस स्टेटमेंट को हम ऐसे लिख सकते हैं, sum is equal to, हमने प्रोग्राम में भी दिखाया था, sum plus CTRL. The concept is same. ठीक है, both the concept are same. AVG is equal to sum divided by len LST. यहाँ पे क्या लिखा हुआ पता है, AVG जो ये काउंट कर रहा है, ठीक है, एवरेज काउंट कर, एवरेज को नंबर ऑफ वैल्यूज लिस्ट काउंट, इसलिए लेंथ हमने फाइंड किया, लेंथ लिया है, दैट इज अ कीवर्ड, लेन इज अ कीवर्ड टू फाइंड द लेंथ ऑफ दिस नंबर्स, हाउ मेनी नंबर्स ऑफ ऑफ दोस आर डिफाइंड. ठीक है, ठीक है, तो हमने क्या किया, लेंथ फाइंड करेगा. अभी लेस एलएसटी क्या है, ये वाला एलएसटी, तो ये लूप उतने तक ही चलेगा एवरेज फाइंड करने के लिए. हमें फाइंड करने के लिए एवरेज चाहिए, तो यहाँ पे क्या किया, लेंथ फाइंड कर लिया. तो यहाँ पे कितनी भी नंबर्स यहाँ पे डिफाइन करेंगे आप, इट विल वर्क अकॉर्डिंगली. तो लेंथ विल फाइंड द लेंथ ऑफ, लेंथ क्या करता है आपका, इट विल फाइंड द लेंथ ऑफ एनी लिस्ट टपल डिक्शनरी स्ट्रिंग सभी की लेंथ फाइंड कर सकता है. ठीक है, जो भी लेंथ आपकी होगी. तो यहाँ पे आपने क्या किया, लेंथ, तो क्या कहेगा, लेंथ लिस्ट, मतलब सपोज देयर सिक्स एलिमेंट्स होंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, सिक्स आएगा, और सम कहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा, सो इट विल डिवाइड सम बाय सिक्स. ठीक है, द आउटपुट विल बी सम एंड एवरेज. तो यार यहाँ पे आउटपुट 52 और 7 सम यहाँ से निकलिए, हाँ नहीं आया, गॉट एवरीवन और नॉट, got or not, speak anyone, ठीक now see, now see, अब range function with the loop. ठीक है, तो range तो मैं बता ही दिया हूँ यहाँ से. ठीक है, थर्ड आर्गुमेंट, अब यहाँ पे रेंज का फंक्शन हमने यहाँ पे जैसे डिफाइन किया, प्रिंट सीटीआर, तो वेरी कंट्रोल वेरिएबल फ्रॉम 1 to 50. अब क्या करेगा, 1 से लेकर 51 तक, 50 तक प्रिंट करेगा. ठीक है, तो हमने लिखा यहाँ पे 52, तो यहाँ पे रिवर्स ऑर्डर है, ये सारी चीजें अभी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, रिवर्स ऑर्डर. तो यहाँ पे क्या करेगा, 52 कहाँ तक प्रिंट करेगा, 1 तक प्रिंट करेगा. ठीक है, इन रिवर्स ऑर्डर. नाउ हियर वेरी का कंट्रोल वेरिएबल 7 to 77. ठीक है, 7 to 77, मतलब अब जब हम 7 से स्टार्ट कर रहे हैं, इट विल गोज टू 78 एंड द स्टेप्स विल बी गैप विल बी ऑफ 7, मतलब इंक्रीज होंगे 7, मतलब 7 प्रिंट होगा, फिर 14 प्रिंट होगा, फिर 21 प्रिंट होगा. ठीक है, अकॉर्डिंगली टिल बिफोर 78 तक ये प्रिंट होगा. ठीक है, वेरी द कंट्रोल वेरिएबल फ्रॉम 20 to 2, मतलब रिवर्स ऑर्डर हो गया, -2 के स्टेप्स में डिक्रीज अकॉर्डिंगली. तो हमारा क्या हो जाएगा, 20 से प्रिंट करेगा, फिर 18 प्रिंट करेगा, फिर 16 प्रिंट करेगा, देन 14, देन 12 अकॉर्डिंगली. अब यहाँ पे जैसे कोई ऑटोमेटिकली कोई रेंज आ जाती है, जैसे यहाँ पे लिखा है 2, 5, 8, 11, 14, 17, 20, तो क्या है, यहाँ पे 2 से स्टार्ट हुआ है और 3-3 का गैप है. ठीक है, 3-3 का गैप है. नाउ सी, 2 से स्टार्ट हुआ है कहां तक, 20, लास्ट डेज 22, 20 है, तो हम 21 यहाँ ले लेंगे. ठीक है, 21 बिफोर 21 एंड देन द स्टेप्स आर 3 इन गैप ऑफ 3, तो देख क्या हो गया, स्टेप कितना होगा, 3-3 का गैप होता जाएगा. आई विल प्रिंट अकॉर्डिंग.
79. यहाँ पे क्या गया है, 99, 88, 70, इट इज अ मल्टीपल ऑफ 11. तो आपने आपने क्या किया, 99 से स्टार्ट किया, माइनस वन, एक एक स्टेप बैक जाना है, तो कितना मतलब माइनस वन तक जाना है, ठीक है, टिल माइनस वन, एंड देन इट विल गोज टू माइनस 11, मतलब 11 का 11 के टेबल कह सकते हो आप. तो 99 आएगा, फिर 88 आएगा, फिर 77 आएगा, लाइक दिस, एंड इट विल प्रिंटेड अकॉर्डिंगली. ठीक है, नाउ ये प्रोग्राम्स टू द फाइंड फाइंड द सम ऑफ डिजिट्स इन नंबर्स. ठीक है, अब यहाँ पे क्या किया कि एन नंबर इनपुट कराया. ठीक है, हमें एक लेंथ दे दी, टोटल जीरो हमने टोटल फाइंड किया, इक्वल टू जीरो. ठीक है, ये नंबर इनपुट कराएंगे, लेंथ हमने एन की इनपुट की, मतलब सपोज दैट ये एन जो है लेंथ है एन की, जो भी चाहे हम इसमें नंबर इनपुट कराएं, सपोज दैट 1, 2, 3, 4. ठीक है, तो हमने ये कितनी डिजिट्स तक का काउंट करना है, ठीक है, कहाँ तक जाना है, तो क्या कह रहा है, डिजिट्स को काउंट करना है, मतलब हमारा यहाँ पे जो आउटपुट आना चाहिए वो हमने सपोज दैट यहाँ पे 1, 2, 3 इनपुट किया, 4 इनपुट किया, तो 1 + 2 + 3 + 4 इस तरीके के. अब एक चीज मैं बताता हूँ, यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट लगा है बाकी सब सेम होता है, कॉन्सेप्ट में चेंज होता है. हमने कहा कि अब इनका सपोज 34 है, ठीक है, टू डिजिट नंबर है, इसको अगर हमें 4, इफ यू वांट टू फाइंड 4 सेपरेटली एंड 3 सेपरेटली, देन व्हाट यू विल डू, यू विल डिवाइड, सपोज दैट ये n के इक्विवेलेंट है, तो अगर हम इसको 34 से डिवाइड करेंगे बाय 10 एंड 34% मॉडुलस बाय 10, देन हियर द आउटपुट विल बी 3 एंड हियर द आउटपुट विल बी 4. ओके, बाय इट विल गिव द रिमाइंडर एंड इट विल गिव द क्वेश्चन. 3 + 4, हम जैसे वो इसको a के इक्वल रख दिया, इसको b के इक्वल रख दिया, s इज इक्वल टू a प्लस b. ये फार्मूला एक बेसिक कॉन्सेप्ट है मैथमेटिक्स का, इफ यू वांट टू सम ऑफ डिजिट्स ऑफ एनी नंबर. तो काउंट लेंथ यहाँ पे इसलिए लगाइए कि टू फाइंड द लेंथ ऑफ एनी नंबर, जो भी कितने डिजिट का नंबर है. ठीक है, सपोज दैट 234. अब यहाँ पे 3 डिजिट्स हैं, तो क्या करोगे, अब 2 अलग निकालना है, 3 अलग निकालना है, 4 अलग निकालना है, तो हम क्या करेंगे, अगर हमें फर्स्ट 4 निकालना है, तो यू विल 2 डिवाइड बाय, अगर ये n के इक्विवेलेंट, तो आप क्या करोगे, 234 n है, n है, तो n को आप 100 से डिवाइड करोगे. ठीक है, 100 डिवाइड करोगे तो क्या निकालना है, मिलेगा आपको 2 मिलेगा. ठीक है, देन b इज इक्वल टू 234, आप 234 डिवाइड बाय 10 करोगे तो आपको 4 मिलेगा. ठीक है, अब बचा है 3 मिड टर्म. ठीक है, तो आप क्या करोगे, b इज इक्वल टू 234 डिवाइड बाय 10, और फिर क्या मिलेगा आपको, पर्स मॉडुलस 10. अब यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, यहाँ डिवाइड होके मिलेगा आपको 23, एंड व्हेन यू विल डिवाइड 23 बाय 10 इन मॉडुलस, देन इट विल गिव 3. समझ आया कि नहीं आया, हाँ, अंडरस्टूड नॉट, अंडरस्टूड और नॉट. ये कॉन्सेप्ट बहुत बेसिक है, मैथ्स का बेसिक कॉन्सेप्ट है. अंडरस्टूड और नॉट, आर्यन, यश, अभिनव, अदिति, बजिंदर, आयुष, कोई तो बोलो. चलो ठीक है ना, तो अब यही कॉन्सेप्ट यहां पे लगाया. ठीक है, फोर फॉर आई इन रेंज. अब इस रेंज में यहाँ पे हमने लेंथ फाइंड करी. ठीक है, यहाँ पे हमने लेंथ फाइंड करी, वी हैव गॉट द लेंथ, देन इंटीजर, देन वैल्यू रेंज फाइंड करी. लेंथ लेंथ मतलब यहाँ पे हमने लेंथ तक दे दिया, मतलब सपोज दैट अगर इसकी लेंथ हमने 5 डिजिट नंबर लिया, तो इट विल गिव कम्स विद 5. ठीक है, इफ नंबर इज ग्रेटर देन 0, अगर नंबर ग्रेटर देन 0, यहाँ पे कंडीशन है लगाई कि नंबर, इफ द नंबर इज ग्रेटर देन 0, अगर नंबर ग्रेटर देन 0 है, देन डिजिट मतलब नम बाय 110. ठीक है, by 10 and the number whatever the total will come that will be add in that. इसके बाद क्या होगा, यहाँ पे num is equal to num 10. अब यहाँ पे base की बात हो रही है, क्योंकि हमारे पास जो digit है हमने total sum चाहिए ना, तो हमने क्या किया, उसका sum जो find last number लिया, decimal number नहीं चाहिए हमें. ठीक है, again उसका अगला number आ जाएगा, तो इट विल प्रिंट लाइक दैट, पर्टिकुलर बेसिस पे चलता रहेगा इसी अकॉर्डिंग, जैसे जो भी नंबर आप इनपुट करते हो अकॉर्डिंग, जैसे यहाँ पे 1, 2, 3, 4 इसको इस तरीके से काम समझा. ठीक है, अब इसको आप लूप के थ्रू कर सकते हो, लेकिन अगर आप प्लेन करना चाहते हो तो इट विल टेक टाइम, आपको अलग अलग फंक्शंस बार बार लगाने पड़ेंगे इसके लिए ऐसा.
यहाँ पे वन टाइम में हुआ है, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट शुड बी प्रॉपर, जैसे ये वाला कॉन्सेप्ट जैसे मैं बता रहा हूँ ए प्लस बी, तो ये वाला चीज है, ए प्लस बी आपको मिल गया, ठीक है। हर बार वो नंबर आपको एड होता जाएगा, मतलब पहला टोटल मिलेगा, फिर सेकंड टोटल मिलेगा, थर्ड टोटल मिलेगा, फोर्थ, मतलब पहले यहाँ पे 123 बचेगा, फिर 12 बचेगा, फिर 2 बचेगा, फिर 1 बचेगा, इस तरीके से, ठीक है। नाउ सी प्रोग्राम अपेंड फिबोनाची, ठीक है। फिबोनाची सीरीज का मतलब होता है 0 और 1, ये दो डिजिट नंबर होते हैं, फिर इनका सम 0 प्लस 1 जहां तक यहाँ पे हमने दो डिजिट नंबर लिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम होता है, फर्स्ट डिजिट एंड सेकेंड डिजिट, मतलब 0 और 1 हमारा पहले दो डिजिट, फिर उसके बाद हमको प्रिंट भी करा लिया, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या किया, रेंज को हमने 1 से स्टार्ट किया और n माइनस 1 तक चला, एन माइनस 1, और जो भी नंबर हम यहाँ पे इनपुट करेंगे तो लास्ट नंबर होगा वहां तक एन माइनस 1, मतलब उस नंबर से एक नंबर कम, ठीक है। फिर t इज इक्वल टू एफ प्लस, मतलब 0 प्लस 1 हो जाएगा, अब t की वैल्यू क्या हो जाएगी 1। नाउ अब क्या प्रिंट हो जाएगा, अगेन 1 प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। अब वो कह रहा है अब वैल्यू एक्सचेंज कर दी, फर्स्ट वैल्यू और सेकेंड वैल्यू, फर्स्ट वैल्यू जो थी वो एस के इक्वल हो जाएगी, मतलब सेकेंड, मतलब फर्स्ट वैल्यू क्या हो जाएगी, जो फर्स्ट वैल्यू क्या हो जाएगी, सेकेंड वैल्यू मतलब 1, और सेकेंड वैल्यू थी वो थर्ड, जो थर्ड वैल्यू यहाँ पे आई है टी बोले जाएगी, यानी कि टी क्या हो जाएगी 1। अब फिर लूप चलेगा, दोबारा बैक जाएगा और नेक्स्ट में दिया गया है, ठीक है। नहीं देखिए मेन प्रोग्राम तो इतना ही है, ठीक है। तो हमारे पास इसके बाद जो आप जितनी बार प्रिंट करोगे वो ऑटोमेटिकली प्रिंट होता जाएगा और वैल्यू एक्सचेंज होती जाएंगे, इसे आप इस प्रोसेस को हम स्वैपिंग कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, स्वैपिंग कहते हैं, ठीक है। बाकी के प्रोग्राम भी हैं, ये हम कल नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी इन प्रोग्राम्स के रिलेटेड आप मुझे क्वेरीज पूछ लीजिए, ठीक है। बाकी कुछ एग्जांपल्स के साथ कल हम और डिस्कस करेंगे इस कॉन्सेप्ट पे। ये ध्यान रखिएगा कि जो कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इनका यूसेज बहुत है, ठीक है। ये स्लाइड में शेयर कर दूंगा, अभी नेस्टेड लूप भी बचे हुए, ठीक है। नाउ आस्क द क्वेश्चन, टुमारो विल प्रोसीड अकॉर्डिंगली इन द नेस्टेड लूप एंड सम मोर एग्जांपल्स, ओके। राइट।